महिला उच्च शिक्षा के क्षेत्र में राजस्थान का सर्वश्रेष्ठ शिक्षण संस्थान अग्रवाल कन्या महाविद्यालय गंगापुर सिटी, जहां सिर्फ सिलेबस नहीं सपने भी पूरे किए जाते हैं। पिछले 31 वर्षों से गंगापुर क्षेत्र की बेटियों के भविष्य निर्माण में प्रयासरत। थर्ड ईयर में हमने लास्ट लेक्चर में बर्ड के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। जो यूनिट नंबर 2 है, टॉपिक हमारा एवीज है। और लास्ट लेक्चर्स में हमने इसकी क्लासिफिकेशन के बारे में हमने रेटेटियन कार्निएटी मतलब फ्लाइटलेस और फ्लाइटिंग बर्ड के बारे में जो फ्लाइंग करती हैं उन बर्ड्स के बारे में समझा था, उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। इस वीडियो लेक्चर में हम इनकी फ्लाइट एडेप्टेशंस के बारे में देख रहे हैं। जो मॉडल्स बर्ड हैं जो आज के समय में हमारे बर्ड में है, पूरी दुनिया में है, और जो फ्लाइंग कर सकती हैं, एक अच्छी उनके पास फ्लाइंग की है। तो ऐसा क्या किया इन्होंने, इनकी बॉडी में ऐसी कौन सी परिवर्तन है जिनकी वजह से ये अगेंस्ट ग्रेविटी जाकर इजीली फ्लाइंग कर सकती हैं। तो उन्हीं एडेप्टेशंस के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो एडेप्टेशन के बारे में हम पहले भी समझे थे कि एडेप्टेशंस क्या है। एडेप्टेशंस आर द लॉन्ग टर्म जेनेटिक फिक्सेशन ऑफ द कैरेक्टर। तो ये कैरेक्टर इनके बर्ड्स में पाए जाते हैं जिनकी वजह से इजीली फ्लाइंग कर सकते हैं, इजीली ये कैपेबल होती हैं कि ये मूवमेंट कर सकें, अगेंस्ट ग्रेविटी जाकर ये इजीली फ्लाई कर सकें। तो कौन कौन से एडेप्टेशंस हैं इनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो यही हमारा आज का टॉपिक है, फ्लाइट एडेप्टेशन इन बर्ड्स। तो बर्ड्स आर सुटेबल फॉर फ्लाइंग, ठीक है ना। वाई बर्ड्स आर सुटेबल फॉर फ्लाइंग, हमारा क्वेश्चन है वाई बर्ड्स आर सुटेबल फॉर फ्लाइंग। बर्ड्स जो होती हैं वो फ्लाइंग के लिए क्यों सुटेबल हैं, इस बात में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो देयर आर सम एडेप्टेशन इन द बर्ड्स इन द मॉर्फोलॉजी, फिजियोलॉजी एंड द एनाटॉमी ऑफ बर्ड्स विच आर बेनिफिशियल फॉर देयर फ्लाइंग। तो कौन कौन सी इनमें एडेप्टेशन है, सबसे पहले हम इनके बारे में बात करने वाले हैं। तो आप साथ के साथ इनको नोट करते जाइएगा। तो सबसे पहली बात है कि इनमें जिनके मार्फोलॉजिकल एडेप्टेशन के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं कि कौन कौन से इसमें मार्फोलॉजिकल एडेप्टेशन ऐसे हैं जिनकी वजह से इनकी बॉडी इस प्रकार के डेवलप हो गई कि ये इजीली फ्लाइंग कर सकते हैं। तो मार्फोलॉजिकल एडेप्टेशन हमारा सबसे पहला हेडिंग रहेगा, ठीक है। ये तो एक क्वेश्चन हुआ, इसका जो आंसर है वही है। तो सबसे पहला हम मार्फोलॉजिकल एडेप्टेशन के बारे में बात करेंगे। मार्फोलॉजिकल एडेप्टेशन। तो सबसे पहला आपको ये पता है कि बर्ड का जो वेट है वो हाईली रिड्यूस्ड है। जो अगर उड़ना है तो बॉडी को कम वेट का करना पड़ेगा, तो बॉडी वेट रिड्यूस्ड है इनका। ये सबसे बड़ा इनका एक एडेप्टेशन है, क्योंकि लार्ज साइज की बर्ड जो है वो उड़ नहीं सकती और स्मॉलर साइज की बर्ड जो उड़ सकती हैं, तो स्मॉलर साइज इनका एक एडेप्टेशन है। तो सबसे पहला हम लिखेंगे स्मॉलर साइज। स्मॉलर साइज इनका घटा हुआ बॉडी वेट एक प्रकार का एक अनुकूलन है जिसकी वजह से इजीली उड़ सकते हैं। तो हम क्या लिखेंगे इसमें, लॉस ऑफ बॉडी वेट, ठीक है ना। स्मॉलर साइज पहला तो यही हुआ, दूसरा हुआ लॉस इन बॉडी वेट। लॉस इन बॉडी वेट, बॉडी वेट का इन्होंने कम किया। छोटा साइज है तो उनका बॉडी वेट कैसा हो गया, कम हो गया, ठीक है ना। बॉडी वेट कम हो गया जिसकी वजह से आराम से इजीली उड़ सकते हैं ग्रेविटी के अगेंस्ट भी जाकर। तीसरा है हमारा इसका एडेप्टेशन, वो है शेप ऑफ द बॉडी। शेप ऑफ द बॉडी, जो उनकी बॉडी की शेप है वो आप जानते हैं, वो स्ट्रीमलाइंड होती है। स्ट्रीमलाइन बॉडी की शेप होती है। ऐसा क्यों? स्ट्रीमलाइन बॉडी की शेप इसलिए होती है क्योंकि ये जब फ्लाइंग करती है तो इजीली इनकी जो एयर है वो रेसिस्ट कम करे। जैसे कि फॉर एग्जांपल मोस्टली बर्ड इस प्रकार से उड़ती हैं, ये इनकी बॉडी है और आगे कहीं ना कहीं बीक होगी इनकी। तो ये इनकी बर्ड्स के विंग्स हैं और ये इनके बैक हैंड लिम्ब होते हैं इस प्रकार से, ठीक है ना। तो इस प्रकार से इनकी शेप है जिसकी एयर रेसिस्ट कम करे, एयर का कटाव अच्छा हो और ये इजीली उड़ सकती हैं। ये एयर रेसिस्ट है, ये इनकी टेल है, ठीक है ना। तो इस प्रकार की इनकी स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है।
और ये इनमें उड़ने के लिए इनके लिए कैपेबल है, बहुत अच्छी तरीके से ये इजीली उड़ सकते हैं इनकी बॉडी की शेप की वजह से। ठीक है ना, थर्ड हमारा ये हो गया। नेक्स्ट है इनमें लॉस ऑफ बॉडी वेट, ये हमने देख लिया। तो लॉस ऑफ बॉडी वेट कई तरीके से कई कारणों से हुआ है, इनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और हम देख रहे हैं इनमें विंग्स प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंस ऑफ विंग्स, क्या होते हैं, विंग्स प्रेजेंट होते हैं, इनमें पंख उपस्थित होते हैं जिनकी वजह से ये इजीली उड़ सकती हैं। तो विंग्स का प्रेजेंस होना ये इनके एक मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशन में ही आता है। ठीक है ना। अब हमें इसके कुछ एनाटॉमिकल फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन के बारे में भी ये बात करेंगे। तो ये तो हमें समझ में आ गया, शेप ऑफ द बॉडी। ठीक है ना, शेप ऑफ द बॉडी कैसी होती है, स्ट्रीमलाइंड होती है। ठीक है। बाइपेडियल लोकोमोशन में पाया जाता है, बाइपेडियल लोकोमोशन पाया जाता है। हाइंड लिम्ब आर कैपेबल टू बियर द होल बॉडी वेट। ठीक है ना। तो बाइपेडियल लोकोमोशन, बाइपेडियल लोकोमोशन पाया जाता है। फोर लिम्ब इसमें डेवलप हो चुके हैं। शॉर्ट एंड स्टम्पी टेल होती है, शॉर्ट एंड स्टम्पी टेल, स्टम्पी टेल प्रेजेंट होती है, शॉर्ट होती है, स्टम्पी होती है। फॉर लिम्ब आर मॉडिफाइड टू विंग्स फॉर फ्लाइंग। ठीक है ना, प्रेजेंस ऑफ विंग्स। और ये कौन सी विंग्स होते हैं, फॉर लिम्ब्स, फॉर लिम्ब, दे आर मॉडिफाइड इनटू विंग्स। तो ये कुछ मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशन के बारे में हमने बात किया था। अब हम इनके कुछ एनाटॉमिकल एडेप्टेशन के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप इनको नोट डाउन कीजिएगा कि बर्ड्स में जो अनुकूलन है, इनके उड़ने के लिए अनुकूलन है, वो कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले हमने मॉर्फोलॉजी के बारे में देखा। स्मॉलर इन साइज, जो जितनी छोटी साइज की बर्ड होगी वो इजीली उड़ सकती है। आपने देखा भी था, लार्ज साइज की बर्ड थी, ऑस्ट्रिच वगैरह, ये इजीली उड़ नहीं सकती। तो सबसे पहला बॉडी वेट रिड्यूस किया गया उन्होंने। और दूसरा है लॉस ऑफ बॉडी वेट, बॉडी वेट को कम किया। शेप ऑफ द बॉडी स्ट्रीमलाइन बॉडी हुई, जिससे कि एयर रेसिस्ट कम करे, उड़ते समय, फ्लाइंग करते समय एयर रेसिस्ट कम करे। प्रेजेंस ऑफ विंग्स, फॉरलिम्ब जो है इनके वो मॉडिफाइड हो गए हैं विंग्स में, और जो उड़ने के लिए हेल्प करते हैं। बाइपेडियल लोकोमोशन होता है इनमें, इनके जो हाइंड लिम्ब होते हैं उनकी वजह से ये लोकोमोट कर पाते हैं। और शॉर्ट एंड स्टम्पी टेल होती है। तो ये कुछ हमने मॉर्फोलॉजिकली इसके कुछ कैरेक्टर्स के बारे में देखा था। अब हम इनके एनाटॉमिकल और फिजियोलॉजिकल, हम इनके ऐसे एडेप्टेशन देखने वाले हैं जिनकी वजह से इजीली फ्लाइंग कर सकती है। तो आप हेडिंग डाल दीजिएगा यहाँ पर, मॉर्फोलॉजिकली एडेप्टेशन की जगह पर फिजियोलॉजिकल एनाटॉमिकल एडेप्टेशन, एनाटॉमिकल एंड फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन। एनाटॉमिकल एंड फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो एनाटॉमिकल सबसे बड़ा इसका जो वो है इनकी बोन जो है, इन बर्ड्स की जितनी भी बोन्स होती हैं वो खोखली होती हैं, हॉलो होती हैं, उनको हम बोलते हैं न्यूमेटिक बोन। भाई बोन में रिड्यूस, बॉडी वेट को रिड्यूस करना, सारी पॉसिबिलिटी जो बॉडी वेट को रिड्यूस कर दें, बॉडी को एक हल्का कर दें, जिसकी वजह से ये अंगेस्ट ग्रेविटी उड़ सकते हैं। तो इसमें कौन कौन से एनाटॉमिकल यहाँ पर हमारे इनके जो वो होते हैं एडेप्टेशंस होते हैं, उनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहला है इसमें रिड्यूसिंग द बॉडी वेट, न्यूमेटिक बोन। न्यूमेटिक बोन इसमें पाई जाती है, खोखली बोन होती है, खोखली बोन होती है। बोन मैरो एब्सेंट होता है इसमें, बोन मैरो एब्सेंट। इसकी वजह से क्या होता है, रिड्यूस द बॉडी वेट, बॉडी वेट जो होता है इनका कम हो जाता है। भाई बोन में बोन मैरो है तो बॉडी वेट ज्यादा है, और बोन मैरो है ही नहीं तो वो उनको न्यूमेटिक बोन बोलते हैं। और ऐसी बोन केवल बर्ड्स में ही पाई जाती है, ध्यान रखना है। जितने भी एनिमल्स हैं उनमें जो बोन पाई जाती है उनकी किसी की भी न्यूमेटिक बोन नहीं होती, उनकी किसी की भी खोखली बोन नहीं होती, हॉलो बोन नहीं होती।
सब में बोन मैरो मिलता है, लेकिन बर्ड्स ने अपने बॉडी में इस प्रकार से अडेप्टेशन किया है कि उनमें बोन मैरो नहीं होता है। एनर्जी रिक्वायरमेंट, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेस्पिरेशन होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, पावरफुल हार्ट होता है इसका, पावरफुल हार्ट, इनके पास पावरफुल हार्ट पाया जाता है, जिससे कि जो बॉडी में एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो। पावरफुल हार्ट फॉर इफेक्टिव सर्कुलेशन टू फुलफिल द एनर्जी रिक्वायरमेंट इन बॉडी। ठीक है ना, बॉडी में एनर्जी के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए हार्ट पावरफुल होता है। साथ ही साथ इनमें इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है वो और ज्यादा विकसित होता है। उनमें रेस्पिरेटरी सिस्टम में इनके लंग्स पाए जाते हैं, लेकिन लंग्स में भी लोब्स पाए जाते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम कंसिस्ट ऑफ एक्स्ट्रा एयर सैक पाए जाते हैं फॉर बॉडी वेट को हल्का करने के लिए एंड इफेक्टिव गैसेज एक्सचेंज के लिए। देखिए मोस्टली बर्ड जो होती हैं उनमें रेस्पिरेटरी सिस्टम है, लंग्स का सिस्टम है, तो हम जानते हैं कि ये ट्रैकी होता है, यानी कि जिसको हम बोलते हैं विंड पाइप है इस प्रकार से, और इनमें इसका ये एयर सैक है, ये लंग्स होते हैं, लेकिन लंग्स में भी स्पेशल इसमें एयर सैक पाए जाते हैं इस प्रकार के। तो बर्ड्स का रेस्पिरेटरी सिस्टम और ज़्यादा विकसित होता है, क्योंकि एयर सैक इसमें एयर भर जाएगी, बॉडी में एयर भर जाएगी, तो उससे बॉडी वेट तो एक तो हल्का होगा, बैलेंसी क्रिएट होगी, दूसरी बात है कि उसमें इफेक्टिव गैसेज एक्सचेंज हो सकता है। तो ये लंग्स या रेस्पिरेटरी सिस्टम है नेसेसरी एयर सैक लाइक स्ट्रक्चर। तो ये बर्ड के जो ये होता है लंग्स होता है वो कैसे होते हैं, और ज़्यादा फंक्शनल होते हैं और ज़्यादा ही एयर को अपने अंदर एक्युमुलेट कर सकते हैं। बॉडी टेम्परेचर इज वेरी मच हाई, मेंटेनेंस ऑफ द बॉडी टेम्परेचर, मेंटेनेंस ऑफ बॉडी टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर का मेंटेनेंस होता है अप्रोक्सीमेट हमसे ज्यादा डिग्री सेल्सियस का इसका टेम्परेचर होता है। हमारे बॉडी का टेम्परेचर कोर 30 है। बॉडी टेम्परेचर कीप्ड विद इन अ नॉर्मल लिमिट बाय ए वेंटिलेशन एक्शन ऑफ द लंग्स, ठीक है ना, और द एयर सैक। तो इसमें बॉडी टेम्परेचर इनका मेंटेन किया जाता है 38 डिग्री सेल्सियस, जिससे कि ये एक तरीके से ज़्यादा इफेक्टिव मैनर में बॉडी काम कर सके। फ्लाइट मसल्स इसमें पाई जाती है, फ्लाइट मसल्स प्रेजेंट, फ्लाइट मसल्स इसमें प्रेजेंट होती हैं, जो उड़ने पेशियां होती हैं वो इसमें प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। इसमें बॉडी वेट को हल्का करने के लिए एक तो मैंने आपको बताया था कि एक्स्ट्रा एयर सैक पाए जाते हैं। इनमें बॉडी वेट को हल्का करने के लिए इनका जो फूड है वो ग्रेन्स हैं। मोस्टली एनिमल्स ग्रेन्स खाते हैं या फिर एनिमल्स लार्वे वगैरह खाते हैं। तो इनकी जो डाइट होती है लो वेट डाइट और हाई कैलोरिक डाइट होती है। तो हम क्या ले सकते हैं, फॉर लो वेट हल्का हो उनकी डाइट, लो वेट एंड हाई कैलोरिक डाइट। तो आपको पता है कि ये क्या खाते हैं, या तो ग्रेन्स खाएंगे, दाने होते हैं, या लार्वे या इंसेक्ट्स खाएंगे। लेकिन ग्रास को नहीं खाएंगे, घास नहीं खा सकते। कारण उसका यह है कि घास में बहुत ज्यादा कैलोरिक वैल्यू नहीं होती है और उसका बॉडी वेट बढ़ेगा। दैट्स वाई इन्होंने क्या कर रखा है, दे प्रेफर लो वेट एंड हाई कैलोरिक डाइट। कैसे हाई कैलोरिक डाइट को इन्होंने प्रेफर कर रखा है, जिसकी वजह से ये
अपने बॉडी को हल्का रख सकें, ठीक है ना। अब पता है आपको कि एसक्यूटी सिस्टम में एक यूरिनरी ब्लैडर होता है, तो यूरिनरी ब्लैडर इसमें एब्सेंट होता है, क्योंकि यूरिनरी ब्लैडर का काम होता है स्टोर द यूरिन। और अगर आप अपनी बॉडी में यूरिन को स्टोरेज रखेंगे, यूरिन को स्टोर रखेंगे, तो उस जगह कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रकार से जो बॉडी वेट है वो बढ़ेगा ही, तो इसमें यूरिन अब्सेंट होता है, ठीक है ना। उसके स्थान पर ये ग्वानो करते हैं और ये क्लोएका के माध्यम से बाहर निकाल देते हैं। क्लोएका एक कॉमन चैम्बर है रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, डाइजेस्टिव सिस्टम का और एक्सक्रीटरी सिस्टम का एक कॉमन चैम्बर है, जिसे ये अनडाइजेस्टेड फूड के साथ अपने एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को भी बाहर निकाल देते हैं। तो हम यहाँ पर क्या है इसका एक एडेप्टेशन, यूरिनरी ब्लैडर एब्सेंट, यूरिनरी ब्लैडर एब्सेंट। और ये क्या कर रहा है, ये क्या प्रमोट कर रहा है, लो बॉडी वेट। ये बॉडी वेट को क्या कर रहा है, फॉर लोअर द बॉडी वेट। हम ऐसे लिख देते हैं फॉर लोअर द बॉडी वेट। लोअर्स द बॉडी वेट, बॉडी वेट को हल्का करने के लिए यूरिनरी ब्लैडर एब्सेंट है। फीमेल हैव ओनली वन ओवरी, फीमेल जो बर्ड्स होती हैं हैव ओनली वन ओवरी, तो उनके पास एक ओवरी है, क्योंकि दो ओवरी वही काम कर रही है, एक ओवरी वही काम करेगी। तो बॉडी वेट को हल्का करने के लिए इसमें फीमेल्स जो होती हैं उनमें ओवरी केवल एक ही होती है, एक ही प्रकार की ओवरी इसमें पाई जाती है। इनमें बाइनोकुलर विजन पाया जाता है, मतलब इनका विजन बहुत हाई होता है। ऑप्टिक लोब्स आर लेटरल इनसाइड एंड इनका जो बॉडी वेट होता है वो उनको हल्का करने के लिए इनमें और तरीके के कई तरीके के एडेप्टेशंस भी पाए जाते हैं। इनमें डेवलपमेंट होता है वो एग में होता है, इनकी बॉडी के अंदर डेवलपमेंट नहीं होता। तो डेवलपमेंट आउटसाइड द बॉडी, डेवलपमेंट आउटसाइड द बॉडी, बॉडी के बाहर डेवलपमेंट होता है, जो कि बॉडी वेट को रिड्यूस करने के लिए इंपॉर्टेंट है। मेटानेफ्रिक होती है, थ्री लोब कोई होती है इसमें। थ्री लोब की इसमें किडनी पाई जाती है। पर्चिंग मैकेनिज्म इसमें पाई जाती है। पर्चिंग मैकेनिज्म का क्या मतलब है कि जब ये किसी भी वायर पर, आपने देखा होगा चिड़िया वगैरह जो होती है किसी भी वायर पर बैठ जाती हैं या किसी ट्विग पर बैठ जाती है और बैठे बैठे वो स्लीप भी कर सकती है, वहाँ पर सो भी सकती हैं। तो कैसे होता है कि जब ये अपने जो इनका नी होते हैं, ये नी मतलब घुटने होते हैं इसके हैंड लिम्ब के, जब वो फोल्ड होते हैं तो इनके जो टूज होते हैं वो ऑटोमेटिकली अपने आप पर्च करेंगे। पर्च मतलब पकड़ेंगे किसी भी वस्तु को, किसी भी चीज़ को ये पकड़ने की कोशिश करते हैं। तो आगे के एक एक्सटेंसर मसल्स होती है, फ्लेक्सर मसल्स होती हैं, इनको हम पर्चिंग मैकेनिज्म को स्पेशली देखेंगे। तो यहाँ से ये सारे टूल इनके एक उससे कनेक्टेड हैं टेंसर से, और ये एक से कनेक्टेड है, अलग से कनेक्टेड है। तब ये बैठते हैं तो जैसे ही अपने फोल्ड करेंगे टूल्स को, ये किसी भी ट्विग को पकड़ लेंगे। तो बैठे बैठे किसी वायर पर या किसी ट्विग पर, डाली पर ये आराम से बैठ सकते हैं, और इसको हम बोलते हैं पर्चिंग मैकेनिज्म। तो पर्चिंग मैकेनिज्म में पाई जाती है। तो इस प्रकार से हमने इनके कुछ एडेप्टेशंस के बारे में देखा, और ये बर्ड्स के एडेप्टेशंस थे। तो विशेष प्रकार से हम समझ सकते हैं कि इनमें न्यूमेटिक बोन पाई जाती है, न्यूमेटिक बोन आती है ना। इनका बॉडी वेट कम होता है, लेस आर बॉडी वेट, लेस बॉडी वेट इनमें कम पाया जाता है, जिससे कि ये बॉडी हल्की रहे तो ये इजीली फ्लाई कर सकें। और यूरिनरी ब्लैडर मैंने आपको बताया इसमें एब्सेंट होता है, फ्लाइट मसल्स इसमें प्रेजेंट होती हैं। न्यूमेटिक बोन इसकी पाई जाती है, न्यूमेटिक बोन होती है, खोखली बोन होती है, बोन मैरो एब्सेंट होता है, पावरफुल हार्ट होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम भी वेल डेवलप्ड है, बॉडी टेम्परेचर को वो हैं, लो बॉडी वेट को करने और हाई लो वेट की और हाई कैलोरिक डाइट को इन्होंने प्रेफर किया है।
और फीमेल जो होती है उनमें केवल एक ओवरी होती है। इंट्रा यूट्राइन डेवलपमेंट नहीं पाया जाता है। इंट्रा यूट्राइन डेवलपमेंट का मतलब हुआ कि बॉडी के अंदर डेवलपमेंट नहीं है, बॉडी के आउटसाइड होता है डेवलपमेंट। तो इस प्रकार के हमने कुछ फ्लाइट एडेप्टेशंस के बारे में देखा था। तो इसमें इस बर्ड्स क्यों उड़ती हैं, क्यों उड़ सकती हैं, इन सभी अनुकूलन्स के बारे में हमने जो इनमें जो एडेप्टेशन है उनके बारे में हमने यहाँ पर देखा। नेक्स्ट क्लास में एबीज के हम अनदर एस्पेक्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। थैंक यू।